रॉयल इनफील्ड बुलेट स्टैंडर्ड बफिंग हमने अभी बफिंग की है, अभी कपड़ा चल रहा है इस पर, देख सकते हैं आप। हमने बफिंग करी है पूरी गाड़ी पे, ये बफिंग हुई है। पता नहीं कहाँ देखिएगा चैम्बर कैसे चमक रहा है, हमने भी बफिंग मारी है इस पर चैम्बर पे, एक नंबर। ये देखिएगा कैसी क्वालिटी है, बफिंग करके हमने खड़ी करी है। अब इस पर पॉलिश मार के आगे की वीडियो हम आपको दिखाते हैं अभी कैसी चमक आ रही है इस गाड़ी में। बफिंग करी है हमने अपने हाथों से, इसमें चमक क्वालिटी A1। चलिए हटाओ।